हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप फिट फाट होंगे, ठीक ठाक होंगे। देखिए, ये मेरी पैरट फिश ने एग्स दिए हैं। ये मॉर्निंग में दे रही थी, वही जब मैं शॉप के लिए जा रहा था 10 AM पे। तो ये मैंने आज देखा तो अभी तक टी वाइट नहीं हुए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है, सोचने वाली है कि ये दोनों ही फीमेल हैं। आप मेरे पहले वीडियो में देख सकते हैं कि ये जो पैरेट इस समय पिंक वाली अंदर है, वो एग्स दी थी तो उसने दिए थे तुरंत और तुरंत खा ले रही थी। और ये दूसरी फीमेल जो उधर नीचे आई है ऑरेंज कलर की, ये इसी ने एग्स दिए हैं और ये दोनों मिलके एग्स को संभाल रहे हैं। और देखिए, आप अभी तक का वाइट एग्स नहीं बने। मुश्किल से मेरे हिसाब से मैंने काउंट किए थे तो 10-12 एग्स वाइट पड़े हैं। बाकी मैं रात में भी इनको देखा था, दोनों बराबर एक्वेरियम के अंदर एग्स को हैच करने की कोशिश कर रही हैं अपने माउथ से और शरीर से, और फिन से पूरा फंगस ना लगे उस पर, इसलिए वो बराबर कंटिन्यू लगी हुई हैं। तो एग्स को पूरे मेरे हिसाब से 24 घंटे हो गए हैं। तो रिजल्ट क्या आता है देखते हैं। फ़िलहाल तो इसमें पूरे गमले में एग्स लगे हुए हैं बराबर। मेरे हिसाब से हज़ारों एग्स होंगे। देखते हैं, ये दोनों फीमेल हैं। मुझे तो समझ में भी नहीं आया, ना तो ये एग्स खा रही हैं, ना तो एग्स वाइट पड़ रहे हैं इनके। देखते हैं क्या ये हैच करा पाती हैं कि नहीं। अगर ये हैच करा देंगी तो ये तो सोचने वाली बात हो जाएगी। ना तो ये एग्स खा भी नहीं रही हैं, ना तो वाइट पड़ रहे हैं। वाइट जो पड़े हैं तकरीबन 10-12 एग्स होंगे, वो मैंने रात ही में देखे थे वाइट पड़े हुए थे। और सेम वाइट सुबह भी वैसे ही हैं। तो ये एक्स्ट्राज में नहीं वाइट्स हुए हैं, ये एक्स्ट्राज में भी वाइट्स हुए। तो छोड़ देते हैं, भगवान के ऊपर क्या होता है देखते हैं। अगर ब्रीडिंग सक्सेसफुल होती है, मगर मेरे समझ में नहीं आ रहा है, दोनों फीमेल हैं, ये कैसे हो सकता है। कुछ आप लोग कमेंट्स करिएगा कि क्या रीज़न है इसका, किस वजह से दोनों साथ में रह रही हैं। मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक एंड शेयर, प्लीज़ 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 प्लीज़। थैंक यू। मैं अगली वीडियो में ज़रूर डालूँगा कि आगे एग्स का क्या हुआ क्या नहीं हुआ, सही हैं कि ख़राब हो रहे हैं, कैसे है, पूरी डिटेल के साथ डालूँगा। और मैं अपने फ्लावर हॉर्न का भी डालूँगा, जो उसके पॉप्स आइज़ हो गई थी, वो मैंने तकरीबन सही कर ली है। एक आइज़ और बची है, वो भी हफ्ते भर में वो भी शायद ठीक हो जाएगी। देखते हैं। अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब प्लीज़। थैंक यू।